यार हमारा तो मोए मोए हो गया। अगर आप भी फ्रोजन फूड खाते हो तो ये वीडियो जरूर देखें। 2 दिन पहले हम ये सफल का वेजिस बाइट लेकर आए थे जो 3 मिनट में रेडी हो जाता है। ये 400 ग्राम का पैकेट 160 रुपए का है। इसका प्राइस हमें काफी ज्यादा लगा। इस पैकेट को खोलते ही बासी सब्जियों की स्मेल आ रही है। सारी बाइट टूटी हुई निकली, सिर्फ साथ ही सही सलामत है। बस आपको कुछ नहीं करना, 3 मिनट हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसे निकाल लें। देखने में तो काफी क्रिस्पी लग रहा है। अगर आप अभी भी देख रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर दो। मुझे तो इसका टेस्ट खट्टा लगा, लेकिन मेरा भाई कूड़ा कवाड़ा सब खा जाता है। ये देखो लेके भाग गया। अब आप ही बताओ मैं इस टूटी वेजी बाइट का क्या करूं।